Hello students, today we are going to study our chapter number 2 and the name of our chapter is Nelson Mandela, A Long Walk to Freedom. Let's start. So the name of the chapter is Nelson Mandela. So who is Nelson Mandela? First of all, we'll know it. So Nelson Mandela is South African president. First black president of South Africa is Nelson Mandela, and A Long Walk to Freedom, it is his autobiography. Now, what is autobiography? Autobiography is the life story of a person written by himself. That means जो A Long Walk to Freedom है, ये एक book है जो Nelson Mandela ने खुद लिखी है अपनी life के बारे में, जो सारी description उसमें इसने दी है. The chapter that we are going to study here is, it is an extract from his long book, autobiographical book, A Long Walk to Freedom. So I would also like to tell you that जो Nelson Mandela थे, उनको एक मादिबा, उनको मादिबा नाम से address किया जाता था, मादिबा बोला जाता था उन्हें, और वो जोसा clan को belong करते थे. And he also belonged to a Thembu royal family. बहुत जानी मानी एक अच्छी family को belong करते थे. Thembu family थी, Thembu royal family थी. और Xhosa नाम के clan को belong करते थे. And he was known as Madiba. And in South Africa, he is known as the father of the nation. Why he is known as the father of nation? Because he has played a great role in South Africa to get it freed from apartheid system. Now what is apartheid system? ये हम अभी chapter पढ़ेंगे, तो you will come to know it better. So before starting our chapter, we have to read a few sentences. That is, apartheid is a political system that separates people according to their race. Now, what is apartheid? It is a political system that separates people according to their race. जो कि लोगों को separate करता है उनकी race के according. Now, what is race? Race means on the basis of their color of skin. तो that means जो political system चल रहा था South Africa में वो क्या था? कि जो ब्लैक और वाइट का डिफरेंस चल रहा था स्किन कलर में, कि जो ब्लैक्स होते थे उनके ऊपर रूल किया जाता था बाय वाइट्स. जो वाइट कलर्ड स्किन लोग थे वो ब्लैक कलर्ड स्किन के ऊपर रूल करते थे, एंड जो ब्लैक कलर्ड पीपल थे उनको बहुत सारे उनके राइट्स से डिप्राइव किया जाता था. उनको बहुत सारे ऐसे राइट्स थे जो उन्हें नहीं दिए जाते थे, एंड दीज वर डिजर्व्ड ओनली फॉर दी white skin people. Now can you say which of three countries named below had such a political system until very recently? अभी कुछ एक देर पहले तक कौन सी ऐसी country है जहाँ पे ये apartheid system चल रहा था political system? So the answer is South Africa. And now in this chapter also we are going to study about South Africa. Have you heard of Nelson Mandela? Mandela and his African National Congress spent a lifetime fighting against apartheid. Who is this great personality Nelson Mandela? Nelson Mandela और जो उनकी African National Congress जो उनके और members थे उनके साथ, they have spent a lifetime in fighting against apartheid. उन्होंने इस apartheid system के against, that means इस apartheid system को abolish करने के लिए, इसको ख़त्म करने के लिए, इस discrimination of skin color, इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए उन्होंने अपना life का एक बहुत बड़ा part जो है वो उन्होंने spend किया है. Mandela had to spend 30 years in prison. और वो life का इतना बड़ा time period, that means 30 years उनको इस चीज़ के लिए prison में भी रहना पड़ा. Finally, democratic elections were held in South Africa in 1994 and Mandela became the first black president of a new nation. Aur finally, kya hua? Democratic elections held hue first time in South Africa in 1994.
तो 1994 में फर्स्ट टाइम जो डेमोक्रेटिक इलेक्शंस हुए, जैसे कि हमारे यहाँ इंडिया में होते हैं, जिसे हम लोकतंत्र बोलते हैं, लोगों की सरकार लोगों के द्वारा चुनी जाती है, तो सेम टाइप ऑफ इलेक्शंस वर हेल्ड फॉर द फर्स्ट टाइम इन साउथ अफ्रीका ओनली इन 1994। और उन इलेक्शंस में मंडेला बिकेम द फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट ऑफ अ न्यू नेशन। So, in this extract from his autobiography, Long Walk to Freedom, Mandela speaks about a historic occasion, the inauguration. Now, अब जो extract ये किस extract की बात हो रही है, हमारे इस chapter की, जो कि autobiography, उनकी जो book है, autobiographical book है, Long Walk to Freedom, उसमें से लिया गया है। तो Mandela इसमें एक historic occasion की बात कर रहे हैं, किस occasion की, inauguration की। अब इनॉग्रेशन यहाँ पे किस चीज़ को कहा गया है, ओथ टेकिंग सेरेमनी को। जब वो इलेक्ट हुए, जब वो अपनी इलेक्शंस जीते, तो उसके बाद जो प्रेसिडेंट बने जब वो, तो उन्होंने उनकी जो ओथ टेकिंग सेरेमनी थी, शपथ ग्रहण समारोह, दैट इज कॉल्ड इनॉग्रेशन हियर। कैन यू गेस व्हाट द ओकेजन माइट बी? सो जैसे कि मैंने अभी आपको बता ही दिया है कि विच ओकेजन इट वॉज। चेक योर गेसेस विद द न्यूज आइटम्स from the BBC of 10 May 1994. Now here we are having a paragraph that is a news item from BBC. So Mandela becomes South Africa's first black president. Nelson Mandela has become South Africa's first black president after more than 3 centuries of white rule. So the news says that Mandela becomes South Africa's first black president. I think यहाँ repetition हो गई है इस line की, Mandela becomes South Africa's first black president. Yes, it is repetition here. तो यहाँ पे news item में ये कहा जा रहा है कि जो Nelson Mandela है वो South Africa के first black president बन गए हैं after more than 3 centuries of white rule. More than 3 centuries, 3 centuries that means 300 years of white rule, that means white people के rule के बाद 300 साल तक white people ने rule किया blacks के ऊपर, and now first black president has been elected. Mr. Mandela's African National Congress party won 252 of the 400 seats in the first democratic elections of South Africa's history. साउथ अफ्रीका की हिस्ट्री में ये इट वाज फॉर द फर्स्ट टाइम कि मंडेला जो कि एक अफ्रीकन मिस्टर मंडेलास अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस मिस्टर मंडेला की अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस की पार्टी ने 252 सीट्स वन की आउट ऑफ 400 सीट्स। और ये किस में था, कब की बात है, व्हेन फर्स्ट डेमोक्रेटिक इलेक्शंस हेल्ड इन साउथ अफ्रीका इन द यहाँ पे बताया गया जैसे कि फर्स्ट टाइम जो डेमोक्रेटिक इलेक्शंस ऑफ साउथ अफ्रीका हिस्ट्री, दैट मीन्स साउथ अफ्रीका में जो पहली बार इलेक्शंस हुए डेमोक्रेटिक इलेक्शंस, सो उसमें 252 सीट्स वर वॉन बाय मिस्टर मंडेलास कांग्रेस पार्टी। सो द इनॉग्रेशन सेरेमनी टुक प्लेस इन द यूनियन बिल्डिंग्स। अब ये इनॉग्रेशन सेरेमनी जो थी, ओथ टेकिंग सेरेमनी, इट हेल्ड इन द यूनियन बिल्डिंग्स। And union buildings is like जैसे हमारे यहाँ पे राष्ट्रपति भवन है और पार्लियामेंट हाउस है, सेम काइंड ऑफ बिल्डिंग्स आर देयर इन द नॉन एज यूनियन बिल्डिंग्स। सो जहाँ पे दैट इज़ द ऑफिशियल सीट ऑफ साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट एंड ऑल्सो द ऑफिसज ऑफ प्रेजिडेंट ऑफ साउथ अफ्रीका। अब यूनियन बिल्डिंग्स के एम्फी थिएटर में, द इनॉग्रेशन सेरेमनी टुक प्लेस इन द यूनियन बिल्डिंग्स एम्फी थिएटर इन प्रेटोरिया today attended by in Pretoria today attended by politicians and dignitaries from more than 140 countries around the world. अब यहाँ पे today क्यों लिखा है, because it is a news item from BBC. तो ये जो inauguration ceremony हुई union buildings के amphitheater में, amphitheater क्या होता है, open theater, that means आपने कहीं देखा होगा जैसे स्टेडियम्स होते हैं या फिर बहुत बड़े स्कूल कॉलेजेस होते हैं, तो उनमें सेंटर में ग्राउंड होता है और साइड पे स्टेयर्स लाइक स्टेप्स होते हैं लोगों के बैठने के लिए, तो दैट इज़ नॉन एज एम्फी थिएटर। तो ये जो यूनियन बिल्डिंग्स हैं प्रिटोरिया सिटी में, वहाँ पे भी आउटर में जो उनके एम्फी थिएटर बना है, तो वहाँ पे ये सेरेमनी हेल्ड हुई।
and it was attended by politicians and dignitaries from more than 140 countries around the world. और यहाँ पे कौन कौन से लोग आए, यहाँ it was attended by, इस oath ceremony को किस किस ने attend किया, it was attended by politicians and dignitaries. Dignitaries means the persons having higher or high official rank or the important position. जो बहुत higher authorities होती हैं वो, और higher authorities और leaders, politicians, ये सब ने, और ये कहाँ से आए थे, 140 कंट्रीज अराउंड दी वर्ल्ड, ये 140 से भी ज़्यादा कंट्रीज से आए हुए थे ये जो लोग, इन्होंने भी इस सेरेमनी को अटेंड किया. Never again will this beautiful land experience the oppression of one by another, said Nelson Mandela in his address. अब इस address, that means इस speech में, वहाँ पे जब oath taking ceremony हुई, तो Nelson Mandela ने अपनी speech में क्या कहा? Never again will this beautiful land experience the oppression. कि अब जो ये जो हमारी beautiful land है South Africa की, ये कभी भी never again दोबारा कभी भी oppression experience नहीं करेगी. That means किसी के द्वारा भी किसी को कोई भी unjust treatment नहीं दिया जाएगा under the guise of governmental authority. That means जैसे कि political system ही वहाँ पे ऐसा चल रहा था कि जिसमें वाइट पीपल रूल करते थे और ब्लैक्स को बहुत सारे राइट्स से डिप्राइव किया जाता था, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा. नेल्सन मंडेला ने ऐसा कहा अपनी स्पीच में. सो जुबिलियंट सीन्स ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ प्रिटोरिया फॉलोड द सेरेमनी विद ब्लैक्स वाइट्स एंड कलर्स सेलिब्रेटिंग टुगेदर. अब ये जो न्यूज़ आइटम्स है इसी में जैसे थोड़ा सा शॉर्ट करके भी बोला जाता है, तो जुबिलेंट मीन्स बहुत ही हैप्पी सीन्स, कि लोग जो बहुत खुश थे, और ये खुशी के जो सीन्स थे कहाँ पर देखे जा सकते थे, ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ प्रिटोरिया, प्रिटोरिया सिटी के जो स्ट्रीट्स थी वहाँ पे भी ये बहुत हैप्पी सीन्स देखे जा रहे थे. कि जब ये सेरेमनी हुई तो बहुत सारे जो ब्लैक्स वाइट्स एंड द कलर्स सेलिब्रेटिंग टुगेदर, कि ये सब लोग, चाहे वो ब्लैक कलर्ड स्किन थे, वाइट कलर्ड स्किन थे, और जैसे कई और जगह से आए हुए बहुत सारी कंट्रीज से जैसे लोग आए थे इसको अटेंड करने के लिए, तो ये सारे इकट्ठे सेलिब्रेट कर रहे थे. तो इट कुड बी सीन इन द स्ट्रीट्स ऑल्सो, दीज हैप्पी सीन्स कुड बी सीन इन द स्ट्रीट्स ऑफ प्रिटोरिया ऑल्सो. मोर देन 1 lakh South African men, women and children of all races sang and danced with joy. So 1 lakh से भी ज़्यादा South African people जो थे वो, South African people, whether these are men, these are women or these are children of all races, चाहे वो किसी भी color के थे, कि skin color के थे, तो इकट्ठे ही dance कर रहे थे और enjoy कर रहे थे, गाना गा रहे थे. So now our chapter begins. 10th May dawned bright and clear. So it was the day 10 May 1994. So ये 10th May कहाँ की बात हो रही है, कब की बात हो रही है? 10th May 1994. It dawned bright and clear. कि इस जो दिन की सुबह थी, ये जो दिन था बहुत ही bright और clear था. For the past few days I had been pleasantly besieged by the dignitaries and world leaders who were coming to pay their respects before the inauguration. Now it is the speech of Nelson Mandela himself, ki wo keh rahe hain ki for the past few days, pichle kuch dinon se, I had been pleasantly besieged means surrounded by dignitaries, jaise ki maine pehle bola ki higher officials, high rank officials, to pichle kuch dinon se mere aas paas bahut hi higher officials jo the मेरे आसपास से थे, आसपास से रह रहे थे, एंड द वर्ल्ड लीडर्स हु वर कमिंग टू पे देयर रिस्पेक्ट्स बिफोर द इनॉग्रेशन. अब ये पिछले कुछ दिन, दैट मीन्स इनॉग्रेशन से, ओथ टेकिंग सेरेमनी से कुछ दिन पहले से ही उनके साथ जो है हायर ऑफिशियल जो थे उनके साथ साथ रह रहे थे. द इनॉग्रेशन वुड बी द लार्जेस्ट गैदरिंग एवर ऑफ इंटरनेशनल लीडर्स
ऑन साउथ अफ्रीकन सॉइल। अब ये जो इनोग्रेशन ऑथ टेकिंग सेरेमनी है, ये बहुत ही एक बहुत बड़ी गैदरिंग होने वाली थी। इससे पहले कोई इतनी बड़ी गैदरिंग नहीं हुई थी वहाँ पे। तो ये कह रहे हैं, नेल्सन मंडेला कह रहे हैं कि ये इंटरनेशनल लीडर्स की साउथ अफ्रीका की धरती पे बहुत ही बड़ी गैदरिंग होने वाली थी। द सेरेमनीज टुक प्लेस इन द लवली सैंडस्टोन एम्पीथिएटर। एम्पीथिएटर जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इट इज़ एन ओपन ग्राउंड विद अ बिल्डिंग विदाउट द रूफ। ओपन ग्राउंड होता है जिसमें कि चारों तरफ जो उसकी सीट्स बनी होती हैं बैठने के लिए, स्टेप्स बने होते हैं, स्टेयर्स लाइक स्टेप्स होते हैं जहाँ पे लोग बैठते हैं। सो द सेरेमनीज टुक प्लेस इन द लवली सैंडस्टोन एम्पीथिएटर फॉर्म्ड बाय द यूनियन बिल्डिंग्स इन प्रिटोरिया सिटी। तो प्रिटोरिया सिटी की यूनियन बिल्डिंग्स में ये जो एम्पीथिएटर बना हुआ था, वहाँ पे ऑथ टेकिंग सेरेमनी जो हेल्ड हुई। For decades, this had been the seat of white supremacy. जैसे कि हमने शॉर्ट में पढ़ा न्यूज़ आइटम में बीबीसी के द्वारा जो दी गई थी, उसी की यहाँ पे डिटेल है। For decades, this had been the seat of white supremacy. White supremacy means that जो white skin people थे, white colored skin के जो लोग थे, बहुत सारे decades से, decades means a period of 10 years. One decade is a period of 10 years. तो फॉर डिकेड्स दिस हैड बीन द सीट ऑफ वाइट सुप्रीमेसी। नाउ आई वाज टेलिंग यू डिकेड्स कि जो डिकेड्स होता है, इट इज अ पीरियड ऑफ 10 years. 10 years, एक डिकेड जो है वो होता है 10 years का। और यहाँ पे डिकेड्स लिखा है, दैट मीन्स बहुत सारे 10 सालों का पीरियड। So for decades this had been the seat of white supremacy. बहुत सारे 10 सालों तक ये जो पीरियड था, ये जो यहाँ पे साउथ अफ्रीका पे वाइट लोगों का, वाइट कलर्ड स्किन लोगों की सुप्रीमेसी थी, इनका रूल था। एंड नाउ इट वॉज द साइट ऑफ अ रेनबो गैदरिंग ऑफ डिफरेंट कलर्स एंड नेशंस फॉर द इंस्टॉलेशन ऑफ साउथ अफ्रीकाज फर्स्ट डेमोक्रेटिक नॉन रेशियल गवर्नमेंट। और आज का जो दिन था, जो अभी का जो टाइम था, नाउ इट इज़ एड्रेस्ड बाय नेल्सन मंडेला एज ए रेनबो गैदरिंग, कि जो वहाँ पर जो लोग थे, यहाँ जो लोग आए हुए थे, उन्हें रेनबो गैदरिंग कहा गया है बाय नेल्सन मंडेला हिमसेल्फ, कि क्योंकि बहुत सारे नेशंस से लोग आए हुए थे और ये इस सेरेमनी को अटेंड करने के लिए आए थे, कॉन्ग्रेचुलेट करने के लिए आए थे नेल्सन मंडेला को। एंड ही सेइंग कि इट वॉज द साइट ऑफ रेनबो गैदरिंग ऑफ डिफरेंट कलर्स एंड नेशंस। अब रेनबो गैदरिंग क्यों कहा गया है इसे, क्योंकि वहाँ पे जो लोग आए थे वो अलग अलग स्किन कलर्स के थे। ये नहीं था कि अकेले ब्लैक से या अकेले वाइट से, देवर ऑफ डिफरेंट कलर्ड स्किन, कि किसी का जैसे थोड़ा डार्क ब्लैक होता है, लाइट ब्लैक होता है, या फिर वाइट, बहुत ज़्यादा वाइट, या फिर किसी भी तरह से। तो बहुत सारे नेशन से अलग अलग कलर्स के लोग आए हुए थे स्किन कलर के, किस लिए, फॉर द इंस्टॉलेशन ऑफ साउथ अफ्रीकाज फर्स्ट डेमोक्रेटिक नॉन रेशियल गवर्नमेंट। क्योंकि आज जो है, इस दिन जो, जिस दिन की बात हो रही है ऑथ टेकिंग सेरेमनी की, तो वहाँ से ये इंस्टॉल होने वाली थी डेमोक्रेटिक नॉन रेशियल गवर्नमेंट। नॉन रेशियल दैट मीन्स जिस टाइप ऑफ पॉलिटिकल सिस्टम में कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा वाइट्स और ब्लैक्स के बीच में, और इट वुड बी डेमोक्रेटिक। सो इस ओकेजन को अटेंड करने के लिए रेनबो गैदरिंग वहाँ पे अवेलेबल थी। ऑन दैट लवली ऑटम डे आई वॉज एकम्पनाइड बाय माई डॉटर जिनानी। अब नाउ ऑन दैट लवली ऑटम डे, अब यहाँ पे ऑटम डे की बात हो रही है। तो ऑटम यहाँ पे हमारे होता है नियर अबाउट इन सेप्टेम्बर, लाइक सेप्टेम्बर में जैसे। तो यहाँ अभी हम बात तो कर रहे थे 10 मई 1994 की। अब ऑटम वहाँ पे कैसे हो सकते हैं, क्योंकि हम साउथ की बात कर रहे हैं, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर, ये दोनों यहाँ पे जो सीजन्स होते हैं ये अपोजिट चलते हैं। तो यहाँ पे जैसे मई में समर सीजन होता है, तो वहाँ पे विंटर सीजन की शुरुआत होती है, एंड इट इज़, और विंटर से पहले वहाँ पे ऑटम चल रही थी उस टाइम पे। On that lovely autumn day, I was accompanied by my daughter Zinani. Now Nelson Mandela is saying that उस inauguration day पे जो it was a beautiful autumn day, so I was accompanied by my daughter, कि उनके साथ उनकी daughter Zinani भी थी। On the podium, Mr. D. Clark was first sworn in as a
सेकेंड डिप्टी प्रेसिडेंट। और सबसे पहले किसकी शपथ ग्रहण हुई? सबसे पहले मिस्टर डी क्लर्क जो कि सेकेंड डिप्टी प्रेसिडेंट बने थे, उनकी शपथ ग्रहण हुई स्टेज पर, पोडियम मीन्स स्टेज। देन थाबो मबेकी वॉज स्वॉन इन एज फर्स्ट डिप्टी प्रेसिडेंट। और उसके बाद थाबो मबेकी जो कि फर्स्ट डिप्टी प्रेसिडेंट बने थे, उन्होंने शपथ ली। And when it was my turn, I pledged to obey and uphold the Constitution and to devote myself to the well-being of the Republic and its people. तो जब मेरी बारी आई तो मैंने क्या प्लेज लिया? मैंने प्रण लिया किस चीज़ को? किस चीज़ का प्लेज लिया? To obey and uphold the Constitution, कि इस अपना जो संविधान, Constitution क्या होता है? A set of rules, जैसे कि आप सबको पता ही है कि हमारे इंडिया का भी कॉन्स्टिट्यूशन है, तो सेम वे हर एक कंट्री का अपना कॉन्स्टिट्यूशन होता है। तो उन्होंने प्लेज लिया कि मैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करूंगा एंड डिवोट माई सेल्फ टू द वेलबींग ऑफ रिपब्लिक एंड इट्स पीपल, और अपने देश और उसकी जनता की सेवा के लिए, जनता की वेलबींग के लिए, उनकी भलाई के लिए अपना सर्वस्व मैं डिवोट करूंगा, कि मैं अपने आप को पूरी तरह से उनके वेलबींग के लिए, उनकी अच्छाई के लिए मैं जो है प्रयत्न करूंगा, एंड आई विल डिवोट माई सेल्फ, कि पूरी तरह से उनके भले के लिए काम करूंगा। टू द असेंबल्ड गेस्ट एंड द वॉचिंग वर्ल्ड आई सेड, टुडे ऑल ऑफ अस डू बाय आर प्रेजेंस हियर कॉन्फर ग्लोरी एंड होप टू न्यू बॉर्न लिबर्टी। और वहाँ पे जो सारे लोग गेस्ट आए हुए थे, और या फिर वॉचिंग द और द वॉचिंग वर्ल्ड, और जो भी ब्रॉडकास्ट पे ये सेरेमनी को देख रहे थे, तो नेल्सन मंडेला इज सेइंग कि उन सबको मैंने कहा कि आज ऑल ऑफ अस डू बाय आर प्रेजेंस हियर, मैं यहाँ पे हम अपने सब के बिहाफ पे, सब जो मेरे देश के लोग हैं उन सब के बिहाफ पे, और जो लोग यहाँ पे प्रेजेंट हैं उनके बिहाफ पे, और खुद भी ये इच्छा करता हूँ आई एंड होप टू न्यू बॉर्न लिबर्टी, कि ये जो हमें ग्लोरी मिली है आज, कि इस ग्लोरी, क्या ग्लोरी मिली है? रेशियल डिस्क्रिमिनेशन से जो फ्रीडम मिली है, उस ग्लोरी को मैं उम्मीद करता हूँ कि ये फर्दर भी चलती रहेगी। आउट ऑफ द एक्सपीरियंस ऑफ एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर दैट लास्टेड टू लॉन्ग मस्ट बी बॉर्न अ सोसाइटी ऑफ विच ऑल ह्यूमैनिटी विल बी प्राउड। Out of the experience of an extraordinary human disaster, now he is saying about the people of his country, कि ये जो लोग मेरी कंट्री के हैं, out of the experience of an extraordinary human disaster, क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा human disaster, human rights deprivation सह लिया हुआ था पहले, तो उस deprivation के बाद जो society निकल के आई है, ये जो deprivation that lasted too long, जो बहुत देर तक, that means जो apartheid system जो था, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन सिस्टम, ये बहुत देर तक जो चला, उस वजह से जो लोगों ने बहुत ज़्यादा ह्यूमन डिजास्टर को सहा है, तो उसके बाद मस्ट बी बॉर्न अ सोसाइटी ऑफ विच ऑल ह्यूमैनिटी विल बी प्राउड। और अब उसके बाद ऐसी सोसाइटी निकल के सामने आएगी इस डेमोक्रेटिक सिस्टम में, ऐसे इंसान, ऐसी इंसानियत और ऐसी सोसाइटी निकल के सामने आएगी ऑफ विच ऑल ह्यूमैनिटी विल बी प्राउड, जिसपे सारी मानवता को, ऑल ह्यूमन बींग्स विल बी प्राउड, जिसपे सारे ह्यूमन बींग्स जो है प्राउड फील करेंगे। वी हु वर आउटलॉज नॉट सो लॉन्ग एगो हैव टुडे बीन गिवन द रेयर प्रिविलेज टू बी होस्ट टू द नेशंस ऑफ द वर्ल्ड ऑन आर ऑन सॉयल। नाउ ही इज ऑल्सो सेइंग कि वी, दैट मीन्स ऑल ऑफ अस, ऑल ऑफ देम, जो साउथ अफ्रीकन पीपल थे, वो उसके बारे में नेल्सन मंडेला कह रहे हैं कि हम जो कि आउटलॉज थे, आउटलॉज मतलब जो बहुत सारी कंट्रीज ने साउथ अफ्रीका के साथ अपना रिलेशन जो था ब्रेक कर दिया था बिकॉज ऑफ देयर अपार्थिड सिस्टम, अपार्थिड पॉलिसी के कारण बहुत सारी कंट्रीज ने अपना रिलेशन साउथ अफ्रीका के साथ ख़त्म किया हुआ था, सो देवर नॉन एज आउटलॉज, साउथ अफ्रीकन पीपल जो थे वो आउटलॉज कहे जाते थे, क्योंकि जो रूल ब्रेकर होता है, रूल के अगेंस्ट चलने वाला, दीज आर नॉन एज आउटलॉज, रूल तोड़ने वाला। तो अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड जो है वो देवर कंसिडर्ड एज आउटलॉज, क्योंकि वो वहाँ पे अपार्थिड सिस्टम चल रहा था। सो बहुत सारी कंट्रीज जो थी, अब नाउ
वो उनके साथ रिलेशन ब्रेक हुआ जैसे मैंने अभी आपको बताया। तो ना नेल्सन मंडेला इज सेइंग कि हम जो आउटलॉज थे कुछ देर पहले तक, नॉट सो लॉन्ग एगो, हैव टुडे बीन गिवन द रेयर प्रिविलेज टू बी होस्ट। आज हमें मौका दिया गया है जो कि बहुत रेयर प्रिविलेज है, रेयर है कि कभी जैसे अगर एक अगर वहाँ पे अपार्थिड चल रहा होता तो उनको वो प्रिविलेज नहीं मिलता, उनको ये मौका नहीं मिलता। क्या मौके की बात हो रही है? बीन गिवन द रेयर प्रिविलेज टू बी द होस्ट ऑफ द नेशंस ऑफ द वर्ल्ड ऑन आर ऑन सॉइल। हमें अपने इस देश की धरती के ऊपर जो बहुत सारे जो पूरे वर्ल्ड से लोग वर्ल्ड से जो रिप्रेजेंटेटिव्स आए हैं और जो डिस्टिंग्विश्ड पीपल आए हैं उनका वहाँ पे मेहमान नवाजी करने का अपनी धरती पे हमें आज मौका मिला है एंड दैट इज़ वेरी रेयर। वी थैंक ऑल ऑफ आर डिस्टिंग्विश्ड इंटरनेशनल गेस्ट फॉर हैविंग कम टू टेक पोजिशन विद द पीपल ऑफ आर कंट्री ऑफ व्हाट इज आफ्टर ऑल अ कॉमन विक्ट्री फॉर जस्टिस फॉर पीस फॉर ह्यूमन डिग्निटी। एंड ही इज ऑल्सो सेइंग दैट वो अपने लोगों के बिहाफ पे थैंक्स करते हैं उन सब लोगों का जो भी डिस्टिंग्विश फेमस पर्सनैलिटीज ऑल ओवर द वर्ल्ड से आई हैं और इंटरनेशनल गेस्ट दैट मीन्स द पीपल कमिंग फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड फॉर हैविंग कम टू टेक पोजिशन विद द पीपल ऑफ आर कंट्री ऑफ वॉट इज आफ्टर ऑल अ कॉमन विक्ट्री फॉर जस्टिस पीस एंड ह्यूमन डिग्निटी। He is saying thanks on behalf of his countrymen for to all those who had come to their land to take possession. That means जो उनके साथ इस oath ceremony का हिस्सा बनने के लिए आए थे with the people of our country. कहते हैं कि जो मेरी country के लोगों के साथ इस oath taking ceremony का हिस्सा बनने के लिए आए थे, दूर दूर से लोग जो आए हैं, सारे distinguished personalities जो आई हैं वहाँ पे, जो कि उन सबका वो थैंक्स कर रहे हैं। अब वो अपनी कंट्री के लोगों के लिए क्या बोल रहे हैं कि विद द पीपल ऑफ आवर कंट्री व्हाट इज आफ्टर ऑल, अब ये जो दिन था वो आफ्टर ऑल क्या था, अ कॉमन विक्ट्री फॉर जस्टिस पीस एंड ह्यूमन डिग्निटी। जो कि वो कह रहे हैं कि आफ्टर ऑल ये जो दिन है वो कॉमन विक्ट्री है, किस चीज़ की कॉमन विक्ट्री, डैट मीन्स एक जीत है सबके लिए, सबकी कॉमन जीत है, किस चीज़ के लिए, फॉर जस्टिस न्याय की जीत है, फॉर पीस शांति काम एंड द ह्यूमन डिग्निटी और जो ह्यूमन राइट्स हैं उन सब की वो जीत है। जो कि आफ्टर ऑल अब ये जो दिन था ओथ टेकिंग सेरेमनी का, ये आफ्टर ऑल किस चीज़ की जीत थी, कॉमन विक्ट्री फॉर जस्टिस पीस एंड ह्यूमन डिग्निटी। सो ये तीन चीज़ों की कॉमन जीत थी, जस्टिस पीस एंड ह्यूमन डिग्निटी, क्योंकि वहाँ पे डेमोक्रेटिक सिस्टम आ गया था और अपार्थिड की हार हुई थी। वी हैव एट लास्ट अचीव्ड आर पॉलिटिकल इमेंसिपेशन। नाउ ही इज सेइंग, नेल्सन मंडेला इज सेइंग कि अब अंत हमने अपनी जो पॉलिटिकल इमेंसिपेशन है वो हमने हासिल कर ली है। पॉलिटिकल इमेंसिपेशन दैट मीन्स फ्रीडम फ्रॉम रिस्ट्रिक्शंस। और जो पॉलिटिकली बहुत सारे कंट्रीज ने उनके साथ रिलेशन ब्रेक कर दिया था, अब फाइनली वो सारी कंट्रीज उनके साथ दोबारा रिलेशन जोड़ने के लिए वहाँ पहुँची हुई थी। सो दैट्स व्हाई ही इज सेइंग वी हैव अचीव्ड आवर पॉलिटिकल इमेंसिपेशन। वी प्लेज आवरसेल्व्स टू लिबरेट ऑल आवर पीपल from the continuing bondage of poverty, deprivation, suffering, gender and other discrimination. He is also saying on behalf of his countrymen ki we pledge ourselves, hum log pledge lete hain, pran lete hain, kis cheez ka, to liberate all our people from continuing bondage of poverty. Hum ki jo liberate all our people ki hum jo apne logo ko बॉन्डेज ऑफ पॉवर्टी, गरीबी से छुटकारा दिलवाएंगे, डिप्रीवेशन सफरिंग, डिप्रीवेशन दैट मीन्स कि किसी को भी किसी के राइट से दूर नहीं रखा जाएगा, किसी के हक से दूर नहीं रखा जाएगा, सफरिंग्स दुखों से, एंड जेंडर एंड अदर डिस्क्रिमिनेशन, और जेंडर बेसिस पे जो डिस्क्रिमिनेशन होता है, भेदभाव होता है,
उससे और बाकी भी हर तरह के डिस्क्रिमिनेशन से हम अपने आप को दूर रखेंगे, अपने आप को इस चीज़ों से, अपने अपने आप और अपने लोगों को इस हर तरह के डिस्क्रिमिनेशन से छुटकारा दिलाएंगे, इससे दूर रखेंगे। नेवर नेवर एंड नेवर अगेन शैल इट बी। अब इस यहाँ पे क्या बात हो रही है, नेवर नेवर एंड नेवर अगेन, कभी भी दोबारा ऐसा नहीं होगा। शैल इट बी, ऐसा कैसा नहीं होगा कि दोबारा वहाँ पे कभी डिस्क्रिमिनेशन शुरू हो, ऐसा नहीं होगा। दैट दिस ब्यूटिफुल लैंड विल अगेन एक्सपीरियंस द ऑपरेशन ऑफ वन बाय अनदर। कभी भी दोबारा ऐसा नहीं होगा कि ये जो हमारी बहुत सुंदर धरती है, बहुत ब्यूटीफुल लैंड है, कि यहाँ पे दोबारा कभी ऑपरेशन हो, कभी अनजस्ट ट्रीटमेंट किया जाए एक के द्वारा दूसरे के साथ। और ऑपरेशन स्पेशली इट इज़ द अनजस्ट ट्रीटमेंट अंडर द गाइज ऑफ गवर्नमेंट, कि गवर्नमेंट के नाम पे किसी एक इंसान के द्वारा दूसरे इंसान के साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन या भेदभाव किया जाए, ऐसा कभी भी, या फिर कोई क्रूअल ट्रीटमेंट किया जाए, ऐसा कभी भी इस धरती पे दोबारा नहीं होगा। द सन शैल नेवर सेट ऑन सो ग्लोरियस अ ह्यूमन अचीवमेंट। ये जो आज हमें ह्यूमन अचीवमेंट हमने गेन की है डेमोक्रेटिक सिस्टम की, इसका जो सूर्य है कभी नहीं डूबेगा। दैट मीन्स ये जो अचीवमेंट है ये हमेशा रहेगी, ये ग्लोरी हमेशा रहेगी और ये कभी ख़त्म नहीं होगी। लेट फ्रीडम रेन, गॉड ब्लेस अफ्रीका। सो विद दिस वर्डिंग I'm concluding my chapter, this part of the chapter. In my next video, I will appear with the next part of the same chapter. So thank you and have a nice day.